بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لو جناب آج اسی وزٹ کر رہے ہیں جناب لاہور فارس منڈی اور حکمت اللہ بھائی دے ڈیرے تے ہیں جناب تے تھانوں اسی ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਅਤੇ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੋੜਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੀ ਪੁਛਲ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਤੇਲ ਤੂੰ ਲਾ ਰਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਆਪਣਾ ਅਤੇ ਡਾਂਸਰ ਹੋਰਸ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਕੱਦ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੈਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਸਮ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਹੈਗਾ ਜੇ ਵਿਛੇਰੇ ਦਾ ਔਰ ਫੁੱਲ ਡਾਂਸ ਵਾਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਸਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਹੈਗਾ ਚਮਕ ਰਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਚਮਕ ਵਾਲਾ ਔਰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਪੂਛਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਇਹਦੀ ਪੂਛਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਪੈ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਹੋਰਸ ਹੈਗਾ ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਧਰੋਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਔਰ ਇੱਧਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀਊ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣੇ ਹੋਰਸ ਦਾ ਫੁੱਲ ਵਿਊ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਇਹਦਾ ਇਹ ਫੋਰ ਸੇਲ ਹੈ ਫੋਰ ਸੇਲ ਹੈ ਜਨਾਬ ਔਰ ਡਿਮਾਂਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 4 ਸਾਲ ਹੈ ਅਤੇ ਕੱਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦਾ 7 ਗਿੱਠਾਂ ਜਨਾਬ ਇਹਦਾ ਇਹਦੀ ਹਾਈਟ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਹੋਰਸ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਜਨਾਬ ਹਿਕਮਤੁੱਲਾ ਪਠਾਨਕੋਟ ਹੋਰਸ ਕੱਪੜੇ ਕੁਪੜੇ ਉੱਤੇ ਬੰਨੇ ਨੇ ਇਹ ਜਾਨਵਰ ਜਨਾਬ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਫੋਰ ਸੇਲ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉੱਤੋਂ ਉਤਾਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਿਆ ਔਰ ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਕ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰਦੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਪੂਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਗੁਲਾਫ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਫਿਰ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਠੰਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਔਰ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਜਾਨਵਰ ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਖਾਬਾਦ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰਸ ਮੰਡੀ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣੇ ਉਤਾਰਿਆ ਔਰ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਤਿਉਰ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਖਰਖਰਾ ਖੁਖਰਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੂਸਰਾ ਜਾਨਵਰ ਜੇ ਪੈਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਣੇ ਪਿੱਛੋਂ ਗਾਮਚੀਆਂ ਗੁੰਚੀਆਂ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਲਓ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਜ਼ਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਵਾਂ ਇਹ ਖੋਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਅਗਲੇ ਖੋਰੇ ਜੇ ਲੱਤਾਂ ਲੁੱਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਖੋ ਲਓ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਓ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਹਿਕਮਤੁੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਇਹ ਜਨਾਬ
मौजूद ने ते असी तुहानूं इहदे बारे दे विच जिहड़ा दस रहे उम्र भी दस रहे नंबर भी इंशाल्लाह तुहानूं वीडियो दे विच असी लिख देवांगे अगर राबता करना होवे तो जनाब तुसीं ख्वाहिशमंद होवे दोस्त तो वह हिकमत नाल राबता कर सकदा है तो ये माशाल्लाह खूबसूरत ने हत्थां पैरां दे साफ जानवर ने ते कीमत वैसे फिर मालक नाल तुसीं आप ही डिसाइड कर लिया जे कि इन्दे की प्राइस वगैरह की वो डिमांड करते हैं क्योंकि हिकमत नहीं है छोटा वीर हुंदा ते माशाल्लाह जानवर ये भी तुहानूं दिखाने असीं। अच्छा ये भी डांसर है या टोरे वाला डांसर है जी ये भी। इसका उम्र कितना है? अभी ये 5 लगा है जी। इसका जनाब 5 साल उम्र है। वो पहला जो घोड़ा दिखाया था उसका 4 साल उम्र था, ये 5 साल का है। और इसकी हाइट भी काफ़ी माशाल्लाह हाइट है इसकी। और ये भी फुल डांसर है। आज जो घोड़े आपको हमने दिखाए ना 2 वो डांसर घोड़े हैं। ऐ तो मैंने डांसर नहीं लगता। अच्छा लो जी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत घोड़ा है जी ये वाला। और ये देखे पीछे से और पूछ लो जी तुम देखो पैरों तक लगती जे इधरों तुम पाना जे माशाल्लाह खूबसूरत है। हाइट जी है हाइट इन भी अच्छी हाइट है। इसका उम्र कितना है? इसका 5 है। बस 3 है ना हमारे पास। लो जी ये 3 घोड़े माशाल्लाह तुम असं दिखाए ने। लो जी ये 3 घोड़े दिखाए। एक और घोड़ा आपको हम दिखा देते हैं। अभी तक वो ताजिकिस्तान से जो घोड़ा लेके आया था वो हिकमत के पास जो है ना अभी खड़ा हुआ इधर लाइट नहीं है। ये ताजिकिस्तान से जो ये घोड़ा लेके आया था ना हिकमत अभी उसके पास ये खड़ा है। अगर कोई बंदा ख्वाहिशमंद हो लेने का तो वो हिकमत से जनाब से रابطہ कर सकता है। वैसे हमने आपको 3 घोड़े ये दिखा दें, एक ये वाला और एक वो वाला, एक डांसर वाला वो वाला। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना है। और इंशाल्लाह नई वीडियो में फिर मुलाकात होगी। इजाज़त चाहता हूँ जनाब। अल्लाह हाफिज़। फी मान लगना। माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है जनाब। इसके अलावा भी यहाँ पर जानवर आते हैं। इतवार वाले दिन यहाँ पर मंडी लगती है तो आप आएँ और जानवर की ख़रीदारी वगैरह कर सकते हैं आप। और ये सारे जानवर जो है ना वो फॉर सेल हैं। जितने भी जानवर यहाँ पर खड़े हुए हैं आप इधर आएँ और इनसे आप मालूमात ले सकते हैं, जानवर यहाँ से ख़रीद सकते हैं। हर प्राइस में आपको जानवर यहाँ से मिल जाएंगे। अगर आप कोई भी कम प्राइस में भी लेना चाहें तो कम प्राइस में भी आपको यहाँ से जानवर मिल जाएंगे। वाइट कलर में मिल जाएंगे, कुल्ले कलर में मिल जाएंगे। ये देखे खड़े हुए हैं ये वाले सारे जानवर। ये कम प्राइस में हैं जानवर सारे। और इसके अलावा ये देखें इधर भी जानवर हैं ये वाले भी। अगर आप टोरे वाली घोड़ी लेना चाहें तो ये टोरे वाली घोड़ी भी ले सकते हैं। ये भी आपको मिल जाएगी ये वाली टोरे वाली घोड़ी। तो माशाल्लाह बहुत जानवर यहाँ पर अच्छे भी हैं और कम प्राइस में भी आपको मिल जाएंगे जनाब। और ये देखें अगर आपको पीढ़ी लेना चाहे तो वो आपको पीढ़ी भी यहाँ से मिल जाएगी, रेस वाला दौड़ वाला। और ये भी सारे जानवर जो है ना ये आपको जो हम दिखा रहे हैं इस वीडियो में ये भी माशाल्लाह जानवर जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, कम प्राइस में है, टोरे वाले हैं। और ये वाले ये देखें ये सारे जानवर जो है ना ये फॉर सेल हैं। अभी लाइट की कमी है जिसकी वजह से आपको सही नज़र नहीं आ रहे होंगे लेकिन यहाँ पे लाइट वगैरह नहीं है। ये वाले सारे
और इसके बिल्कुल पीछे जाएं तो ये भी जानवर खड़े हुए हैं, ये भी फॉर सेल है। ये सर्दी की वजह से उन्होंने ऊपर जानवरों के शॉल वगैरह दी हुई है। ये इधर तीन घोड़े खड़े हैं, इसके बिल्कुल अगर सामने देखें तो ये वाले भी घोड़े खड़े हुए हैं, ये वाले, ये भी फॉर सेल हैं। और जनाब अच्छे घोड़े हैं, ये देखें सारे घोड़े खड़े हुए हैं, ये सारे बहुत अच्छे अच्छे घोड़े भी हैं, टोरेबाज घोड़े भी हैं, चालबाज घोड़े भी हैं, डांसर घोड़े भी हैं, ये देखें सारे खड़े हुए हैं। ये बात, इधर भी चार पांच घोड़े खड़े हुए हैं। तो अगर आप विज़िट करना चाहें तो जनाब यहाँ पर आप विज़िट कर सकते हैं, आपको इंशाल्लाह हर किस्म का जो है ना वो जानवर यहाँ से मिल जाएगा। ये देखें कितनी बड़ी लाइन लगी हुई है ये घोड़ों की, ये कितने घोड़े खड़े हुए हैं ये देखें, ये एक ही पॉइंट पे जनाब आपको घोड़े इधर मिल जाएंगे। कोई भी आप विज़िट करना चाहें तो आप लाहौर मंडी, अगर आप लाहौर के करीब हैं और आप जानवर ख़रीदना चाहते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आप विज़िट कर लें, हो सकता है कि आपको यहाँ से ही जानवर जो है ना वो मिल जाए। और एक ही मैंने वीडियो बना दी, इसमें सारे जानवर माशाल्लाह दिखा रहा हूँ आपको इधर, ये देखें ये सारे जानवर आपको दिखा रहा हूँ, और इस साइड पे भी आपको जानवर मैं दिखा रहा हूँ। ये सारे जानवर जनाब फॉर सेल हैं, आएँ और लाहौर मंडी हॉर्स मंडी का जनाब विज़िट करें और यहाँ से जानवर आप जो है ना वो ख़रीदें, देखें, यहाँ से भी आपको अच्छे जानवर जो है ना वो मिल सकते हैं। ये देखें ये सारे फॉर सेल हैं जनाब जानवर, ये बात, ये अच्छे जानवर हैं, फॉर सेल हैं, ये सारे जानवर अंदर अगर आप आएंगे तो सारे जानवर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके बाद ये एक और इनके पास एक घोड़ी ये भी खड़ी हुई है, अगर आप यानी कि यहाँ पर अगर आप आएंगे तो इंशाल्लाह आपको जानवर जो है ना वो मिल जाएंगे अगर आप लेना चाहते हो। तो जनाब वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो नई वीडियो में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, कांदला मंडी का इंशाल्लाह विज़िट करूँगा सुबह। तो इजाज़त चाहता हूँ जनाब, मानुल्ला अल्लाह।